भगवा रंग जो है आपके हिसाब से संघ की सोच, बीजेपी की विचारधारा हिंदुत्व का प्रतीक है या विकास का प्रतीक? उत्तर प्रदेश के 22 करोड़ जनता का प्रतीक है। और उन लोगों का क्या जिनको लगता है कि भगवा हमारा रंग नहीं? क्या आप उगते हुए सूर्य को रोक पाएंगे? क्या अग्नि के उन रश्मियों को आप रोक पाएंगे जो है ऊर्जा प्रदान करता है? ये जो सेफ्रन कलर है ना, जो भगवा कलर है ना, ये ऊर्जा का प्रतीक है। इस देश के 125 करोड़ ऊर्जा का प्रतीक। अगर कोई उसे सांप्रदायिक रंग देता है तो संकुचित मानसिकता है, संकीर्ण मानसिकता है।